आज मैं अकेले ही ये बड़ी कुल्फी खाऊंगा। अंकल थोड़ी कुल्फी मुझे भी खिला दो। हाँ हाँ बेटा ये ले तेरी कुल्फी। अरे अंकल ने बहुत छोटी कुल्फी दी मुझे तो। चलो बेटा दारू पीना शुरू करते हैं। ये दारू पीते वक्त कौन आया है? अरे बाप रे ये तो आंटी है। अंकल आंटी आ गई। बाप रे जल्दी से दारू को बोतल में भर देता हूँ। साला बुड्ढा कहाँ मर गया? दरवाजा नहीं खोल रहा। अभी दरवाजे को तोड़ देती हूँ। अबे बुड्ढे क्या कर रहा है? अरे बुढ़ी दिखाई नहीं दे रहा क्या? किताब पढ़ रहा हूँ। अरे ये कौन सी किताब है? देखती हूँ। अब तो आंटी को दारू दिख जाएगी रे। इस किताब को उल्टा करके देखती हूँ। इसमें तो कुछ भी नहीं है। ये ले बुड्ढे तेरी किताब। ये सारे कपड़े बैग में रख देती हूँ। अरे बाप रे अंकल दारू की बोतल नीचे गिर गई। अब क्या होगा?